स्टार्ट। हेलो, आ रही है आवाज़? जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने ये सोलर सिस्टम लगाया इस्ताम से, इब्तिसाम। इब्तिसाम से। इसने बड़ा अच्छा काम किया और सही काम कर रहा है। और पैनल्स के बारे में बता दें कितने पैनल पैनल। 23 पैनल लगाए हैं। और ये और 10 किलो ये वाट का इन्वर्टर है। 10 किलो वाट का इन्वर्टर। ये 10 किलो वाट का सिस्टम है जी। इसमें जो है हमने एसपीडी लगाया है, एक 4 पोल ब्रेकर है, बाकी फ्यूज़ हैं 1000 वोल्ट के 15 एम्पेयर के, और क्यूबी का 10 किलो वाट का इन्वर्टर और 2 स्ट्रिंग्स के साथ जो है ना हमने इसको कनेक्ट किया। ये जोहर टाउन में लाहौर में सिस्टम लगा।